एक बार फिर हिल गया नेपाल। नेपाल में भूकंप के ताजा झटके महसूस किए गए। रिएक्टर पैमाने पर भूकंप की तीव्रता 7.4 रिकॉर्ड की गई। भूकंप का केंद्र काठमांडू से 60 किलोमीटर दूर कोडारी में बताया जा रहा है। ये झटके पूरे उत्तर भारत में भी महसूस किए गए हैं, जिसमें बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल और दिल्ली एनसीआर शामिल है। 25 अप्रैल को नेपाल में आए विनाशकारी भूकंप के झटकों को पूरे उत्तर भारत में महसूस किया गया था। इस भूकंप के चलते नेपाल में 8,000 से ज्यादा लोगों की मौत हो गई थी, जिसके बाद से नेपाल में अब तक भूकंप के करीब 165 झटके महसूस किए जा चुके हैं। इस भूकंप से बिहार, यूपी और पश्चिम बंगाल में भी करीब 70 लोगों की मौत हुई थी। न्यूज़ पॉइंट ब्यूरो।